Hi students, good morning, and let's start once again with the topic of inverse trigonometry from where we left yesterday. Now, if you can see, I've already written around 5 questions on the board which is going to be on to the same topic what we taught yesterday. So kal hum logo ne dekha tha what do you mean by the term domain and what do you mean by the word range. Aaj hum log baat karne wale hain the same question जो कि इन्हीं डोमेन एंड रेंज पर है. बस आपको केवल इतना ध्यान रखना है, जब भी आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे, फर्स्ट ऑफ ऑल चेक द वैल्यूज वेदर दीज वैल्यूज लाई इन द रेंज ऑफ द डोमेन और नॉट. इफ दे आर लाइंग इन डोमेन, नो प्रॉब्लम. इफ दे आर नॉट लाइंग, देन यू नीड टू चेंज द वैल्यू. ओके, और एल्स यू नीड टू देन कन्वर्ट फ्रॉम पाई माइनस टू पाई प्लस, समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट. मतलब प्रिंसिपल वैल्यू आपको चेंज करना पड़ेगा. सो लेट्स सी वन बाय वन एंड देन आई एम गोइंग टू राइट सर्टेन प्रॉपर्टीज जिसके ऊपर में क्वेश्चन कन्फर्म्ड आएगा. वन क्वेश्चन हैज टू कम फ्रॉम दिस टॉपिक, सो रिमेंबर इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. द सेकंड टॉपिक इज गोइंग टू बी प्रॉपर्टीज एंड द थर्ड इज गोइंग टू बी द फॉर्मुलाज फाइनल एंड दैट्स ऑल द टॉपिक एंड्स अप. सो आई थिंक टू मोर लेक्चर्स एंड वी विल बी एंडिंग अप इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री एंड देन देयर इज गोइंग टू बी अ डेडिकेटेड वीडियो फॉर द महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड स्टूडेंट्स और ऑल दो स्टेट बोर्ड्स जिनके पास में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं. Now, cos inverse 1 by 2. So when I'm talking about the word cos inverse 1 by 2, so what do you mean by the word cos inverse 1 by 2? आपको simple इतना देखना है, cos के अंदर 1 by 2 कब आता है? तो पहले तो क्या ये value इस range में आ रही है, मतलब इस domain में आ रही है? Yes, इसके बीच में fall कर रही है. So cos theta के अंदर 1 by 2 कब आता है? Cos theta के अंदर 1 by 2 आता है किस पे? That is pi by 3 पे, राइट. सो लेट्स राइट, तो ये वाला फंक्शन कितना हो जाएगा? पाई बाय 3. पाई बाय 3 का मतलब 60 डिग्री. कॉस 60 डिग्रीज शुड बी इक्वल टू 1 बाय 2. सो मैंने लिख दिया पाई बाय 3 प्लस 2 की जगह पर 2 है मेरे पास में. साइन के अंदर 1 बाय 2 कब आता है? व्हेन डू यू गेट 1 बाय 2 इन साइन थीटा? दैट इज ऑन 30 डिग्रीज. 30 मीन्स पाई बाय 6. तो 2 इंटू पाई बाय 6, करेक्ट. 6 180, 30, 30 into, right? Now, let's solve this. So, this value is going to be pi by 3. Then comes plus. Then comes 2 1 times 1, 2 times 3. That is pi by 3 again. So, the answer is going to be 2 pi by 3. That's all. Got it? Let's move on to the question number 2 now. Or the second part in the Roman numbers. Tan inverse, so this is tan inverse, then comes another curly bracket, yahan par aa chuka hai 2 cos, then comes 2 sin inverse 1 by 2, to maine bracket ki jagah bracket rakha, 2 ki jagah 2 rakha. Sin ke andar 1 by 2 kab aata hai? Abhi humne dekha tha sin ke andar 1 by 2 kab aayega? Pi by 6 pe. So let's write pi by 6, to yahan par hi aa jayega 2 into इंटू पाई बाय 6. कैसे आया? 2, राइट. 2 कॉस की जगह 2 कॉस, देन 2 साइन इनवर्स, तो 2 इंटू एंड देन पाई बाय 6. लेट्स सॉल्व इट फर्दर मोर. सो इट इज गोइंग टू बी टेन इनवर्स, कर्ली ब्रैकेट, 2 कॉस की जगह पर 2 कॉस ही रहेगा. 2 वंस आर 2, 2 थ्री आर 6, सो दैट इज पाई बाय 3. तो यहां पर आ जाएगा 2 कॉस पाई बाय 3. Now comes the question, cos pi by 3. What is cos pi by 3? Pi by 3 ka matlab ho jata hai 180 by 3 is 60 degrees. Cos 60 is 1 by 2. So it is going to be tan inverse 2. Then cos, ye wala part aa jayega 1 by 2. So into 1 by 2. 2 times 2 cancel. So it should be equals to tan inverse 1. What is tan inverse 1 should be equals to? Ab tan ke andar 1 kab aata hai? Tan theta mein 1 aata hai pi by 4 pe ya 45 pe. So let's write pi by 4 and that's all is the answer. Why? Because ye tan inverse mein 1 ki value aati thi kya? You can put any of the real number. So that's very simple. So answer is pi by 4. Kuch bhi nahi karna hai, class 10th ki trigonometric table learn karni hai, that's all answer apne aap aate hain. Okay? Now let's move on to question number 3. So let's rub this so that there should be some space on the board.
So let's move on to question number 3 now. Question number 3 says tan inverse root 3. अब tan के theta, tan theta के table में root 3 कब आएगा? That is 60 degrees पे. 60 means pi by 3. So let's write third is pi by 3 minus, यहां पे इन्होंने लिखा है sec inverse minus 2 minus, मैं जानबूझकर के एक bracket लगा देता हूं, sec inverse minus 2. आप पहले माइनस टू को भूल जाओ, मतलब माइनस साइन को भूल जाओ, पहले ये देखो सेक में टू कब आते हैं. सेक थीटा में टू का मतलब कॉस थीटा में वन बाई टू, क्योंकि सेक और कॉस ऑपोजिट होते हैं एक दूसरे के. सो कॉस में वन बाई टू कब आता है? कॉस में वन बाई टू आता है 60 डिग्रीज पे. 60 डिग्रीज का मतलब पाई बाय थ्री, राइट? सो इसका मतलब है पाई बाय थ्री तो आ रहा है, बट प्रॉब्लम इज सेक के अंदर माइनस साइन नहीं आता है, करेक्ट? माइनस टू इट्स नॉट अलाउड. Why? Because sec inverse minus infinity to minus 1, वो तो वैल्यू आ जाएगा डोमेन के अंदर, बट आपको अब जब इसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, प्रिंसिपल वैल्यू, तो आप कैसे निकालोगे? वेरी सिंपल, आपको मालूम है कि 2 की वैल्यू पाई बाय 3 पे आती है, राइट? नाउ यदि आपको मालूम है कि पाई बाय 3 पे वैल्यू आती है, सो देन इट बिकम्स वेरी सिंपल. आपने यहाँ पर डाल दिया पाई बाय 3, बट प्रॉब्लम इज sec एंड cos में माइनस साइन नहीं आता है, तो sec और cos माइनस साइन कैसे लेकर के आओगे? विच कुड बी द शॉर्टेस्ट वैल्यू? याद करो कल की ट्रिक, वेरी सिंपल. फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर साइन सॉरी cos पॉजिटिव होता है और sec भी पॉजिटिव होता है, तो 0 से 90 में तो कोई एंगल आपको सेटिस्फाई नहीं कर सकता. देन कम्स द सेकेंड क्वाड्रेंट. सेकेंड क्वाड्रेंट में कौन कौन से एंगल्स आ जाएंगे? दैट इज पाई बाय 2 टू पाई. तो मैं काम कर रहा हूं, मैं 180 माइनस कर देता हूं, तो मैंने क्या कर दिया? 180 माइनस, सो दैट इज पाई माइनस पाई बाय 3. व्हाई? बिकॉज़ इन द सेकंड क्वाड्रेंट इट इज गोइंग टू बी लाइक दिस. सो 3 पाई माइनस पाई इज 2 पाई बाय 3. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय 2 पाई बाय 3? दैट सिंपली मींस दैट 2 पाई बाय 3 यदि आप पुट करोगे इसके अंदर तो आंसर आपका यही आता है, बट लेट्स चेक, अदरवाइज आपको बार बार यही लगेगा सर ये आंसर कहां से आया. सो लेट्स चेक. So now let's see this. Sec inverse minus 2. Now the problem comes as, sir, sec inverse minus 2 हमें कैसे मालूम पड़ेगा, एग्जाम में कैसे सॉल्व करना है? वेरी सिंपल, इट शुड बी इक्वल्स टू x, करेक्ट? नाउ टेक दिस sec ओवर देयर, सो इट विल बिकम माइनस 2 शुड बी इक्वल्स टू sec x. नाउ द प्रॉब्लम इज sec के अंदर माइनस 2 तो कभी आएगा ही नहीं. Why? बिकॉज cos और sec हमेशा पॉजिटिव होते हैं, वो कभी भी नेगेटिव वैल्यूज देते ही नहीं है. से फॉर एग्जाम्पल cos माइनस एक्स विल बिकम cos x. तो इसका मतलब केवल डिग्री को माइनस करके तो मैं आंसर माइनस में नहीं ला सकता. दैट मीन्स आई नीड टू चेंज द डिग्री. नाउ कम्स द क्वाड्रेंट विच आई वॉज टॉकिंग अबाउट. सी दिस, पार्डन मी, यदि मैंने 0 टू 90 डिग्री का क्वाड्रेंट लिया, इन दैट केस व्हाट इज गोइंग टू हैपन? 0 टू 90 डिग्री के क्वाड्रेंट के अंदर दिस पर्टिकुलर पार्ट इज नेवर एवर गोइंग टू कम नेगेटिव, बिकॉज यहां पर ऑल पॉजिटिव आता है आंसर. यहां पर आपके पास में केवल साइन एंड साइन का उल्टा भाई कोसेक ही पॉजिटिव आते हैं, बाकी सारे नेगेटिव आते हैं. इसका मतलब यहां पर सेक भी नेगेटिव आएगा. इसका मतलब आपका जो आंसर है वो 90 से बड़ा होना चाहिए और 180 से छोटा होना चाहिए. तो आपको तो मालूम है आपके प्रिंसिपल वैल्यू क्या आया था, आपने 2 को देखा और आपको मालूम पड़ चुका है प्रिंसिपल वैल्यू इज 5/3. तो अब क्या करोगे? पाई माइनस 5/3. तो वेरी सिंपल. तो अब जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो आई कैन राइट इट लाइक दिस, दैट इज सेक पाई माइनस 5/3 इक्वल्स टू माइनस 2, करेक्ट? सेक पाई माइनस 5/3 शुड बी इक्वल्स टू माइनस 2. अब आप बोलोगे सर ये आपने कैसे किया 180, क्योंकि प्रिंसिपल वैल्यू तो आपके पास माइनस पाई बाय 3 आया ही था और आपको मालूम है कि कॉस एंड सेक सेकेंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होते हैं. तो 180 का मतलब इवन और ऑड, दैट इज इवन फंक्शन. चेंज और नो चेंज, इट इज नो चेंज. तो इसका मतलब है आंसर आपके पास में क्या आने वाला है दोबारा से? सेक एंड देन द सेम पार्ट, राइट? दैट्स द रीजन व्हाई द आंसर इज गोइंग टू बी माइनस 2. सो लेट्स सॉल्व दैट. 3 पाई माइनस पाई इज गोइंग टू बी 2 pi by 3, 2 pi by 3, and that's the reason why mera answer aa raha hai 2 pi by 3, correct? Now let's check.
सो लेट्स डू दिस वंस अगेन. सो यहां पर मेरे वाला क्वेश्चन था दैट इज पाई बाय 3 माइनस ये वाला पार्ट मेरा कितना आया था 2 पाई बाय 3 ब्रैकेट प्लस कोसेक इनवर्स 2 बाय रूट 3. कोसेक इनवर्स का मतलब होता है साइन इनवर्स का उल्टा. सो दैट मीन साइन इनवर्स रूट 3 बाय 2 कब आता है? साइन इनवर्स रूट 3 बाय 2 आता है 60 डिग्रीज पे. 60 डिग्रीज का मतलब पाई बाय 3. सो लेट्स डू दिस प्लस पाई बाय 3. पाई बाय 3 प्लस पाई बाय 3 इज 2 पाई बाय 3. ऐड कर दो, कैंसिल कर दो, आंसर आ चुका है 0. एंड दैट्स ऑल द आंसर इज. सो सिंपल. सो व्हाट यू नीड टू डू इज ओनली फाइंड आउट द वैल्यूज. आपने भी कल का लेक्चर देखा होगा तो आई एम श्योर आपका समझ में आ जाएगा. लेट्स नाउ डू क्वेश्चन नंबर 4. सो क्वेश्चन नंबर 4th इज साइन इनवर्स माइनस रूट 3 बाय 2. सबसे पहले वाला पार्ट आ चुका है साइन इनवर्स माइनस रूट 3 बाय 2. आपको मालूम होना चाहिए कि साइन रूट 3 बाय 2, पहले आप साइन को भूल जाओ, केवल इसको देखो कि वैल्यू कौन सी है. रूट 3 बाय 2, रूट 3 बाय 2 कब आएगा? रूट 3 बाय 2 आएगा 60 डिग्रीज पे. 60 का मतलब होता है पाई बाय 3. सो दैट मीन्स माइनस पाई बाय 3. बट सर इसमें आपने माइनस क्यों लगाया? वो पाई और पाई माइनस क्यों नहीं किया? बिकॉज माइनस पाई बाय 3 साइन इनवर्स में 100% अलाउड है. मैं चाहता तो उस वाले पार्ट में भी कॉस इनवर्स माइनस पाई बाय 3 या माइनस वो जो भी था क्वेश्चन मैं लिख सकता था, बट प्रॉब्लम इज दैट वाज नॉट अलाउड बिकॉज फंक्शन नीड्स टू बी इन बिटवीन 0 एंड पाई एंड इट हैज टू बी पॉजिटिव. इसमें आपने माइनस क्यों लिखा? बिकॉज माइनस पाई बाय 3 का मतलब होता है माइनस 60 विच फॉल्स इन बिटवीन माइनस 90 टू प्लस 90, इसलिए इसको ले रहा हूँ. सो मेरे पास में आ चुका है साइन इनवर्स माइनस रूट 3 बाय 2 इज माइनस पाई बाय 3. प्लस के जगह पर प्लस कॉस इनवर्स रूट 3 बाय 2. कॉस इनवर्स में रूट 3 बाय 2 कब आता है? 30 डिग्रीज पे. 30 का मतलब होता है पाई बाय 6, करेक्ट? और इट शुड बी इक्वल्स टू, यहां पर आपने एलसीएम लिया, इट शुड बी 6 2 टाइम्स माइनस 2 पाई प्लस पाई. सो माइनस 2 पाई प्लस पाई इज माइनस पाई बाय 6 एंड दैट्स ऑल इज द आंसर. खत्म गेम, ओवर. लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर 5. So this was question number 4. Let's move on to question number 5. Tan inverse root 3. When do I get tan inverse root 3? Root 3 ki value tan theta mein aati hai 60 par. 60 ka matlab ho gaya pi by 3. Pi by 3 minus sec inverse minus 2. Phir se bhai, abhi sec inverse minus 2 humare paas mein just aya tha. Wo kis question pe aya tha? 2 pi by 3 pe. So let's see. Minus 2 pi by 3. सो पाई माइनस 2 पाई नीचे का बेस सेम है. पाई माइनस 2 पाई इज माइनस पाई बाय 3 एंड दैट्स ऑल एंड इट इज डन टू. सो ये भी हो चुका खत्म आपके पास में. गॉट इट? नाउ लेट्स राइट द प्रॉपर्टीज सो दैट वी कैन मूव ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक. सो आई एम रबिंग दिस. नाउ कम्स द क्वेश्चन. यदि आपको बस केवल ये रेंज वाला पार्ट भी ध्यान है तो भी नेक्स्ट वाला ट्रिक बन जाएगा. रिमेंबर फर्स्ट प्रॉपर्टी सेज साइन इनवर्स साइन थीटा. साइन इनवर्स साइन थीटा इज ऑलवेज इक्वल टू थीटा. बट सर वो तो आपने बता दिया ना. नो, अंडरस्टैंड द प्रॉपर्टी. ये आप डायरेक्टली इसको थीटा कट मत करना प्लीज, वो गलत है. दैट्स अ फंक्शन. ओके, सो साइन इनवर्स साइन थीटा हमेशा थीटा के इक्वल होता है इफ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इज इफ, इफ थीटा लाइज इन बिटवीन वॉट? इट शुड बी माइनस पाई बाय 2 एंड शुड बी लेस देन और इक्वल टू पाई बाय 2. सो साइन इनवर्स साइन थीटा थीटा हो जाएगा कब? जब केवल थीटा की वैल्यू माइनस पाई बाय 2 टू पाई बाय 2 के अंदर होगा. सेकेंड प्रॉपर्टी, वॉट डज इट से? इट सेज कॉस इनवर्स कॉस थीटा इट शुड बी इक्वल टू थीटा इफ इफ थीटा शुड बी ग्रेटर देन और इक्वल टू 0 और शुड बी लेस देन और इक्वल टू पाई. यदि आपका थीटा इसके बीच में होगा तभी ये पूरा का पूरा कैंसिल आउट हो जाता है, मतलब केवल आंसर थीटा बचेगा. थर्ड, टैन इनवर्स टैन थीटा ये कंफर्म क्वेश्चन है, एक बोर्ड में आएगा ही आएगा. टैन इनवर्स टैन थीटा शुड बी इक्वल टू थीटा इफ, और कब?
आपके पास में रेंज लिखा हुआ है माइनस पाई बाय टू टू पाई बाय टू, सो दैट इज माइनस पाई बाय टू टू पाई बाय टू. गाइज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये. फोर्थ, कोसेक इनवर्स कोसेक थीटा शुड बी इक्वल्स टू थीटा इफ थीटा इज ग्रेटर देन और इक्वल टू माइनस पाई बाय टू एंड शुड बी लेस देन और इक्वल टू पाई बाय टू बट प्रोवाइडेड थीटा शुड नॉट बी इक्वल्स टू जीरो. थीटा जीरो नहीं होना चाहिए. ओके, नेक्स्ट पर आते हैं. फिफ्थ, sec inverse sec theta should be equals to theta if, once again, if theta is greater than or equal to 0 and should be less than or equal to pi, and that is if theta should not be theta should not be equals to pi by 2. Sab kuch chalega bas pi by 2 nahi chalega. Next and the last, and that is sixth, cot theta should be equals to theta if, that is, theta is greater than or equal to 0 and should be less than or equal to pi. Any exception? No exception. Now let's try and understand this property. So now I'm rubbing that part off, okay, and now I'm moving on to this particular part. So let's rub it. Okay, so let's now start talking about certain questions. Suppose कर लो मेरे पास में किसी ने question दे दिया sin inverse sin 2 theta if theta is greater than or equal to that is minus pi by 3 to pi by 3. किसी ने मुझे ये क्वेश्चन दे दिया sin inverse sin 2 theta, find sin inverse sin 2 theta if theta should be greater than or equal to minus pi by 3 and should be less than or equal to pi by 3. पहले आप चेक करोगे आपका सो कॉल्ड रेंज क्या बोल रहा था. दैट वाज थीटा माइनस 90 से प्लस 90 के बीच में होना चाहिए. अभी थीटा कहां पर बोल रहे हैं ये लोग? ये लोग बोल रहे हैं थीटा माइनस 60 से प्लस 60 के बीच में है. तो नो प्रॉब्लम, माइनस 90 से प्लस 90 में होगा तो आंसर आ जाएगा. यहां पर तो ये आपको दे रहे हैं माइनस 60 टू प्लस 60, सो नो प्रॉब्लम एट ऑल. सो दैट मीन्स द आंसर विल बी व्हाट? आंसर विल बी 2 थीटा. लेट्स सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. सपोज उन्होंने आपको दे दिया साइन इनवर्स साइन 2 पाई बाय 3. ओके, साइन इनवर्स साइन 2 पाई बाय 3, बट इस तरफ इन्होंने कुछ दिया ही नहीं है और देने की जरूरत ही नहीं है. व्हाई? बिकॉज दिस टाइम दिस थीटा इज ऑलरेडी गिवन टू यू. नाउ सिंस दिस थीटा इज ऑलरेडी गिवन टू यू, फर्स्ट ऑफ ऑल चेक वेदर दिस लाइज इन द रेंज और नॉट. पाई बाय 3 मीन 60, 60 इंटू 2 इज 120. 120 यहां पर इन्होंने कितना बोला था? माइनस 90 टू 90, और वहां पर वो फंक्शन क्या है? दैट इज 360 बाय 3 इज 120. तो क्या वो चलेगा? नहीं. दैट मीन्स नाउ यू नीड टू चेंज दिस वैल्यू. सर अब चेंज क्यों करना है? आप खुद चेक करो. 2 इंटू पाई मीन्स 180 into 2 is 360, 360 by 3 is 120. So is this 120 coming in this particular range? नहीं. तो इसका मतलब है आपको 2 pi by 3 को कुछ और लिखना पड़ेगा so that वो इसके बीच में आ जाए. कैसे करेंगे? ये डिग्री पॉजिटिव है, करेक्ट? सो ये 2 pi by 3 यदि आप इसको सॉल्व करोगे साइन 120 कौन सा क्वाड्रेंट होगा? सेकेंड क्वाड्रेंट. सेकेंड क्वाड्रेंट साइन का ही होता है, करेक्ट? नाउ 120 का मतलब क्या होता है? लेट्स चेक. साइन 180 माइनस 60, इसी को बोलते हैं 120, करेक्ट? तो साइन इवन और ऑड? इवन. चेंज और नो चेंज? नो चेंज. तो ये वाला पार्ट 60 ही रहेगा एंड साइन भी पॉजिटिव रहेगा बिकॉज ये इसी का ही क्वाड्रेंट है सेकंड का.
साइन 60 की वैल्यू होती है रूट 3/2, करेक्ट। इसका मतलब है दिस पर्टिकुलर वैल्यू इज व्हाट, दैट इज रूट 3/2, तो 120 इज रूट 3/2। अब रूट 3/2 साइन इनवर्स में कब आता है सोचो, पॉजिटिव साइन इनवर्स में कब आता है रूट 3/2, 60 डिग्रीज पे, तो राइट इट शुड बी इक्वल्स टू साइन इनवर्स साइन π/3। एक्चुअली में ये वैल्यू लेना अलाउड नहीं है अकॉर्डिंग टू रेंज, तो मुझे इसी वैल्यू की जगह पर कोई सेम टू सेम वैल्यू डालनी है जो कि इस रेंज के अंदर हो, तो मैं π/3 भी तो डाल सकता हूँ। π/3 मीन्स भी 60 होता है, और 2π/3 का मतलब भी क्या होगा 60, क्योंकि यदि आप इसको चेक करोगे तो साइन पाई माइनस π/3, 3π माइनस पाई इज 2π/3 आता है, 180 माइनस थीटा, what is 180 minus theta, 180 minus theta is sine theta, so it will be same. Now you can directly cut this, means don't cut this, so answer will be π/3. So what you need to see is only the degrees, and that's all the shortcut tricks, and that's all it's done. Let's move on to the next question. Suppose somebody gave you this question, so let's cos inverse cos 3π/2. Now the problem is, पहले चेक करते हैं क्या 3π/2 अलाउड है। π/2 means 90, 90 into 3 is 270, cos के अंदर 270 0 से 180 होना चाहिए, ये 270 तो simply not allowed. So that means you need to change this value. But उसके पहले आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये 3π/2 का क्या कर लोगे। So very simple. This is 270. तो 270 में आप क्या करोगे? You are going to write it like this. That is cos 180 plus 90. Correct? So cos 180 plus 90. Even or odd? Even function? Change or no change? No change. So cos will remain into cos. And ये थर्ड क्वाड्रेंट है, थर्ड क्वाड्रेंट tan का होता है, that means it is a minus sign. So technically that means minus cos 90. What is minus cos 90? It's zero. So very simple. This particular part is what? ये पूरी की पूरी जो value आ रही है, that is zero. अब cos zero कब आता है? 90 पर. तो can you write it like this? It should be equals to cos inverse cos and then just write π/2. सर बट वाई आर यू राइटिंग π/2? कॉस 90 कितना होता है 0, और 3π/2 कॉस 270 कितना होता है 0. तो जब ये भी 0 है, तो नाउ वाई हैव आई रिटन दिस वैल्यू, बिकॉज प्लीज अंडरस्टैंड ये वैल्यू इसके सो कॉल्ड रेंज के अंदर आ रहा है, 0 टू 180 के बीच में 90 भी आता है, दैट्स द रीजन वाई. नाउ कॉस इनवर्स एंड कॉस अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर्टी विल गेट कैंसल्ड, सो अल्टीमेटली द आंसर इज π/2. दैट्स ऑल एंड दैट्स डन. So guys, as I told you, but I didn't receive any of the message, so I couldn't, by the way, you know, send you the sheet. Do, by the way, send me a message that you have completed this, and I will send you a sheet based on these questions. See ya guys, enjoy, take care, bye-bye.